শুক্রবার রাজ্যপাল ইন্দ্রসেনা রেড্ডি নাল্লু উনআশীতম স্বাধীনতা দিবস উপলক্ষে রাজধানীর সার্কিট হাউস গান্ধী মূর্তিতে গান্ধীঘাটস্থিত গান্ধী বেদিতে এবং অ্যালবার্ট পার্কে শহীদদের প্রতি শ্রদ্ধা জানান তিনি সংবাদ মাধ্যমের মুখোমুখি হয়ে বলেন দেশ স্বাধীন হওয়ার পর ধীরে ধীরে সার্বিক ক্ষেত্রে এগিয়ে চলেছে অর্থনৈতিক ক্ষেত্রে দেশের অনেক বিকাশ হচ্ছে গত বছর আগে ভারতবর্ষ বিশ্বের মধ্যে অর্থনৈতিক ক্ষেত্রে চতুর্থ স্থানে এসেছে এক বছরের মধ্যে তৃতীয় স্থানে আস भी बोले अभिमोद व्यक्त तो करें राज्यपाल 15 अगस्त स्वतंत्र दिनोत्सव के संदर्भ में त्रिपुरा सब लोगों को मेरा शुभकामनाएं अपने पुराने लोग लड़के स्वतंत्र लाए हैं स्वतंत्र आने के बाद देश हर रंग से आगे जा रहा है और पहले पहले स्वतंत्र आने के बाद देश में डेमोक्रेटिक सिस्टम से सब लोगों को वोट हक़ दिला के देश विश्व भर में सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक देश इंडिया है और पहले जेंडर ये छोड़ के सब लोगों के लिए वोट हक दिलाय हैं अब इतना बड़ा डेमोक्रेटिक देश विश्व में का। दूसरा कोई भी नहीं है और अच्छी तरह से चल रहा है ब्यूरो रिपोर्ट खबो त्रिपुरा